व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। तो गाइस, आज मैं पहली बार खेलने जा रहा हूँ सबवे सर्फर्स अपने चैनल पे। जी हाँ, क्योंकि मैंने पहले 2-3 बार ये गेम खेल रखी है। तो गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं आ चुका हूँ सबवे सर्फर में और मेरा पहले का डेली का हाई स्कोर भी देख सकते हैं। और आजकल गेम बहुत लैग कर रही है, तो गाइस इग्नोर करना गेम लैगिंग को। और गाइस, अगर आपको कोई उधर साउंड सुनाई दे रही हो तो उसको प्लीज से इग्नोर करना। तो गाइस, यहाँ पे मैं आहिस्ता आहिस्ता आगे जाता जा रहा हूँ और यहाँ पे मैं एच लूँगा। और गाइस, मैं सुबह सुबह बैठ के रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बहुत मुश्किल है मैं ये। तो गाइस, यहाँ पे मुझे थोड़ी देर की ब्रेक लेनी पड़ी क्योंकि मेरा जो डॉग है, सॉरी मेरी जो कैट है, वो भी बाहर आके म्याऊं म्याऊं कर रही थी। तो मुझे जो है उधर साउंड की वजह से उसको जो है भगाना, भगाया तो नहीं है, उसको साइड में रखना पड़ा। और गाइस, यहाँ पे रिसेंटली मैं आपको बताऊँ तो मशीन लगी हुई है ड्रिल वाली, तो अगर आपको आवाज़ आ रही हो तो इग्नोर करना। मशीन तो नहीं उसको कहते, मतलब होता है ना ऐसे, जो क्या कहते हैं उसको, हथौड़े को मार रहे हैं ज़मीन सीधी करने के लिए कोई बंदा, और उसकी आवाज़ सारी मेरी रिकॉर्डिंग में आ रही है। और गाइस देखिए, आप इंजॉय करें वीडियो को। मैं गाइस, अगर इस वीडियो पे आप जो है 100 लाइक्स करवा दें तो जो है मज़ा आ जाएगा, और 2 सब्सक्राइबर्स इस वीडियो के हो जाए गाइस। लेकिन आपको अगर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, तो आप में से इतने सारे लोग हैं जो मेरी वीडियो को देखते तो हैं पर लाइक सब्सक्राइब करके ही नहीं जाते। तो गाइस, उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब किया करें, और जो है घंटी का बटन जो नीचे आता है उसको ज़रूर से दबाना, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और गाइस, यहाँ पे सबसे मुश्किल पार्ट से मैं गुजर चुका हूँ। सॉरी, सबसे मुश्किल पार्ट ये नहीं था, सबसे मुश्किल पार्ट था ये। गाइस, इसमें कहीं माशाल्लाह बोलने ही वाला था कि कहीं पे भी बंदा मर सकता है, और मर ही गया। तो गाइस, कुछ ही दिनों में व्लॉग आने वाला है, तो व्लॉग के लिए भी आप रेडी रहें। और गाइस, अगर आप चाहते हैं कि मैं शॉर्ट्स में भी वीडियो डालना शुरू करूं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मैंने बहुत सारी चीज़ें के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब मांग लेता हूँ एक वीडियो में, और ये मजाक है गाइस। यहाँ पे मेरा बंदा मरता ही जा रहा है, और किसी ने मेरे बंदे की हालात नहीं पूछी, उसके दुख दर्द नहीं पूछे। और गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं दोबारा से मेहनत और मुशक्कत करके यहाँ से निकाल रहा हूँ। क्या कहूँ बस गाइस, इतना गुस्सा चढ़ रहा है मुझे अभी कि ज़मीन से लेके आसमान, बहुत गुस्सा हो गया हूँ। ज़मीन से लेके आसमान तक तो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी बहुत। हेलो, गेम ही चिपक गई है, क्या हुआ है भाई? लैग करने लगी है गेम इतनी ज़्यादा। गाइस, एक तो मेरा फेवरेट कैरेक्टर है ये बनी, और यस, ओ गाइस, आपने 2 बार देखा होगा कि जैसे ही मुझे रॉकेट मिला उसी वक्त सामने जो है ये ब्लोअर भी था, जिससे 3 ऑप्शंस होते हैं, या फिर हम लोग कोई भी ले सकते हैं। तो अभी तो चलते हैं फिलहाल। गाइस, आपने अगर ये गेम खेली है तो ज़रूर से बताना आपने कितने ज़्यादा हाई स्कोर बनाए थे। मेरा तो फिलहाल कोई 10,000 या फिर आप ये जो साइड में अमाउंट लिखी हुई थी इसको देख के बताना कि मैंने कितने स्कोर किए हुए थे। अभी तो ये फिलहाल कम हो रहा है, जहाँ पे जैक नहीं बना हुआ उस पे ये कम हो, उधर से कम हो रहा है गाइस जहाँ पे जैक बना हुआ है। और इसके बाद एक गेम खेलते हैं, और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं दोबारा से मेहनत और मुशक्कत करते हुए और अपने प्लेयर को आगे बढ़ाते हुए, ताकि ये आसमान की ऊंचाइयों में चमके। और गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज की वीडियो में ही ज़्यादा लॉन्ग नहीं होने वाली। मैं कहता हूँ आज 5 मिनट 4 सेकंड की वीडियो बनाते हैं। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, और
बेल आइकन का ऑप्शन ज़रूर दबाना। मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।